व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की रेमेडी लेकर आई हूँ केमिकल ट्रीटेड हेयर्स के लिए। लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली तमाम सिंपल सी ये रेमेडीज़ आप तक सबसे पहले पहुँच सकें। और प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक भी किया करें और कमेंट भी किया करें और चीज़ें यूज़ करके बताया करें कि आपको कैसी लग रही हैं और आपको रेमेडीज़ कैसी लगी हैं, आपको कितना फ़र्क पड़ा, तो ये ज़रूर बताया करें। तो आज की ये रेमेडी बड़ी सिंपल सी मैं आपको जो बताने जा रही हूँ वो ये है कि अगर आपके बाल केमिकल ट्रीटेड हैं, यानी कि आपने अपने बालों पर कोई रिबॉन्डिंग करवाई है या कोई केराटिन एक्सटेंसो वगैरह करवाया है या फिर कोई हाइलाइट्स कलरिंग वगैरह डाई करवाए हैं अपने बाल और आपके बाल डैमेज हो चुके हैं, प्रॉब्लम हो रही है, बालों में बहुत ज़्यादा फ्रीज़ी हो गए हैं, तो उनके लिए ये रेमेडी मैं लेकर आई हूँ। और ये बहुत ही ज़्यादा ईजी है। इसमें जो चीज़ें यूज़ हो रही हैं बहुत ही सिंपल सी यूज़ होनी है और बिल्कुल भी आपके पैसे नहीं लगेंगे। इसमें सस्ती सी चीज़ें हैं। और सबसे पहले तो ये एलोवेरा आप देख लें। एलोवेरा आपको फ्रेश इसका जो है लीफ चाहिए होगा एलोवेरा का, क्योंकि इसमें से हमने जेल निकालनी है। सेकंड चीज़ जो है वो ग्लिसरीन है। ग्लिसरीन के तो बहुत से फ़ायदे आप लोग जानते ही होंगे। ये स्किन पर यूज़ होती है, स्मूदिंग करती है आपकी स्किन की, कहीं भी ड्राइनेस हो तो उसके लिए बहुत ही ज़बरदस्त सी चीज़ है ये। तो आज हम इसको अपने हेयर्स पर यूज़ करेंगे। जिस तरह ये इससे ये स्किन के लिए बहुत अच्छी है, उस तरह से ये आपके बालों में भी ऐसा कमाल का असर दिखाएगी कि आप लोग हैरान रह जाएंगे। तो ठीक है, अब इसको बनाना हमने किस तरह से है। हमने एलोवेरा जेल जो है वो सबसे पहले निकालनी है। एलोवेरा को जो है आप पहले छोटे पीसेस में इसको कट कर लें और इसका ऊपर से जो है जो छिलका है उसको आप उतार लें और अंदर से इसकी जेल आपने निकाल लेनी है। जेल निकाल कर आपने उसको ब्लेंड कर लेना है। इस तरह से इसकी जेल है, अंदर से ये देख लें ये इसकी जेल है और आपने इसको निकाल लेना है। ठीक है, और ये इस तरह से यूज़ नहीं होती क्योंकि ये जो है वो मोटे मोटे पीसेस से निकलते हैं इसके, तो इसको क्रीमी बनाने के लिए, इसकी जेल बनाने के लिए आपको इसको ब्लेंड करना पड़ता है। तो इसको फिर आप ब्लेंड कर लें और फिर जितने आपके बालों की लेंथ है और जितना वॉल्यूम है, यानी कि अगर आपके बाल ज़्यादा हैं, लंबे हैं, तो उसके लिए आप जेल ज़्यादा ले लें और अगर आपके बाल थोड़े से हैं तो उस हिसाब से जेल जो है वो अपनी एक प्याली में निकाल लें और उस जेल के अंदर आपने फिर जो है ग्लिसरीन डाल लेनी है। 1 से 2 चम्मच जो है वो ग्लिसरीन के उसके अंदर मिक्स कर लें, यानी कि एलोवेरा जेल के अंदर आपने ग्लिसरीन को मिक्स कर लेना है 1 से 2 चम्मच। तो ये एक पेस्ट सी बन जाएगी। इसको अब आपने अपने बालों में अप्लाई करना है, सारे बालों में अप्लाई कर लें और फिर उसके बाद आपने अपने बालों को छोड़ देना है तकरीबन 20 मिनट के लिए। इसको आप हर दूसरे दिन अप्लाई कर सकते हैं, एक दिन छोड़ के एक दिन अप्लाई कर सकते हैं और फिर आप देखेंगे अपने बालों को कितनी जल्दी आपका डैमेज जो है वो रिपेयर होता है। वीडियो पसंद आने की सूरत में ज़रूर लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी करें दूसरों के साथ। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।